परमेश्वर ने उस हफ्ते से लेकर इस हफ्ते ले अच्छे से संभाला। हमारा गवाही यही है कि हमको खांसी आ रहा था, 3-4 दिन से आ रहा था खांसी, इतना तेज खांसी आ रहा था कि मेरा गला बैठ गया था, मैं बोल भी नहीं पा रही थी। सुबह में भी ऐसे हो रहा था, तो हमने सोचा कि आज परमेश्वर का आराधना मैं कैसे गाऊंगी। चलो परमेश्वर है, परमेश्वर से सब कुछ हो सकता है, परमेश्वर ही संभालेगा। परमेश्वर का धन्यवाद हो कि मेरा गला सही हो गया। प्रभु जी का धन्यवाद।